अस्सलाम वालेकुम। सियाल पिजन की तरफ से माहर वकास आपकी खिदमत में एक न्यू व्लॉग के साथ। ये खूबसूरत शौक चेक करें जी। ये देखें जी, शिस्तरू का शौक चेक करें। और ये मुग़ल आज़म की बैठक देखें, बहुत खूबसूरत, बहुत नायाब परिंदा है जी। ये शौक चेक करें जी, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत शौक है शिस्तरू का। माशाल्लाह फुल गानी बनी हुई है, बहुत खूबसूरत, बहुत नायाब शौक है ये। ऐसा शौक अगर कोई करता है तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं, ताकि मैं आप सबके लिए ये माशाल्लाह क्या खूबसूरत परिंदा है। ये देखें जी, पिशोरी देखें लाल गुलों में है। बोड़े को देखें जी, ये माशाल्लाह शौक चेक करें जी, पीले का और काला खाल गुलों में छुपा हुआ था। ये देखें, ज़रा वील हाँ उड़ा दो जी, उड़ा दो।
ये देखें जी, आप व्यू देखें। ये शाबाश। ये देखें जी, माशाल्लाह शौक, बहुत खूबसूरत नायाब शौक है। ये देखें, ये खूबसूरती देखें। आपने खाल तो देखे होंगे लेकिन ऑरेंज कलर के खाल नहीं देखे होंगे। गंदा से कलर में खाल देखे होंगे आपने। और माशाल्लाह ये लड़ाते हैं, ये नहीं कि ये अपनी छतों तक महदूद नहीं रखते पिंजरों के अंदर। ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत नायाब परिंदा है। ये भी मुग़ल आज़म। ये देखें, ये व्यू देखें जी, खूबसूरत व्यू। ये देखें, ये माशाल्लाह देखते हैं जी। ये देखें जी, ये अभी आया नहीं, अभी आया फिर तो अभी इसका ये महीना भी नहीं हुआ अभी। अरे ये ना कैसे हुआ में था ये देखें जी। मिलते हैं जी अगले व्लॉग में।